सत्संग जी गुरु सत्संग जी संगत अर्पण वसे जियो। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। आहनु आपा वाहेगुरु का जाप करके अपना जीवन सफल करिए। वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे।
Vahe, Vahe.
ਅੱਛਾ ਜੀ ਭਾਈ ਸੋਮਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੀ ਵਿਸਾਖੀ ਚੜ੍ਹੀਏ, ਸੋਮਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦਾ ਸਿੱਖ ਬਣਿਆ। ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤੀ ਗਈ ਬਾਣੀ ਸਾਨੂੰ ਜੀਵਨ ਦਾ ਸਹੀ ਰਸਤਾ ਦਿਖਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਦਾ ਪਾਵਨ ਇਤਿਹਾਸ ਵੀ ਸਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪ੍ਰੇਰਣਾਦਾਇਕ ਅਤੇ ਉੱਤਮ ਅਗਵਾਈ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਦਾ ਜੀਵਨ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਬਰ, ਸੰਤੋਖ, ਤਿਆਗ ਅਤੇ ਨਾਮ ਸਿਰ ਵਿੱਚ ਟਲਿਆ ਹੋਇਆ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਕਈ ਪੰਨਿਆਂ ਤੋਂ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੇ ਆਪਣੇ ਅਮਲੀ ਜੀਵਨ ਰਾਹੀਂ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੌਤਕ ਵਰਤਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਉੱਤਮ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਬੁਰਾਈਆਂ ਦਾ ਤਿਆਗ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅਤੇ ਚੰਗਿਆਈਆਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਆਪਣੀ ਨਿੱਜੀ ਜੀਵਨ ਰਾਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਉਪਦੇਸ਼ ਦੇਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਪਾਤਰ ਬਣ ਚੁੱਕੇ ਉੱਚੇ ਸੁੱਚੇ ਜੀਣ ਵਾਲੇ ਕਈ ਮਹਾਨ ਗੁਰਸਿੱਖ ਵੀ ਹੋਏ ਹਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਜੀਵਨ ਸਾਡੇ ਲਈ ਪ੍ਰੇਰਣਾ ਸਰੋਤ ਹੈ ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਉੱਤਮ ਅਗਵਾਈ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਐਸੇ ਇੱਕ ਮਹਾਨ ਸਿੱਖ ਭਾਈ ਸੋਮਾ ਜੀ ਹੋਏ ਹਨ। ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਸਿੱਖ ਇਹ ਹੋਏ ਹਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਬਰ, ਸੰਤੋਖ ਅਤੇ ਤਿਆਗ ਭਰਪੂਰ ਜੀਵਨ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਸਿੱਖਣ ਲਈ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਬਚਪਨ ਵਿੱਚ ਹੀ ਭਾਈ ਸੋਮਾ ਜੀ ਦੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਦਾ ਸਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਉੱਠ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਘਰ ਵਿੱਚ ਅੱਤ ਦੀ ਗਰੀਬੀ ਆ ਗਈ ਅਤੇ ਦੋ ਵਕਤ ਦੀ ਰੋਟੀ ਪੱਕਣੀ ਵੀ ਔਖੀ ਹੋ ਗਈ। ਤਾਂ ਭਾਈ ਸੋਮਾ ਜੀ 14 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਹੋਏ, ਘਰ ਦੇ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਤਾ ਨੇ ਭਾਈ ਸੋਮਾ ਜੀ ਨੂੰ ਘੁੰਗਣੀਆਂ ਵਿੱਚ ਤੇ ਲਗਾ ਦਿੱਤਾ। ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੇ ਸਵੇਰੇ ਘੁੰਗਣੀਆਂ ਬਣਾ ਕੇ ਛਾਬੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦੇਣੀਆਂ ਅਤੇ ਭਾਈ ਸੋਮਾ ਜੀ ਨੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਫਿਰ ਕੇ ਹੌਕਾ ਦਿੰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਘੁੰਗਣੀਆਂ ਵੇਚਦੇ ਰਹਿਣਾ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਮਾਂ ਸੋਮੇ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ, ਪੁੱਤਰ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿਖੇ ਸੋਬਰਤ ਸੇਵਾ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਹਨ, ਸੁਣਿਆ ਉੱਥੇ ਬਹੁਤ ਸੰਗਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਉੱਥੇ ਚਲੇ ਜਾਇਆ ਕਰ, ਉੱਥੇ ਤੇਰੀ ਘੁੰਗਣੀਆਂ ਦੀ ਛਾਬੜੀ ਜਲਦੀ ਵਿਕ ਜਾਇਆ ਕਰੇਗੀ। ਮਾਂ ਦੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ ਸੋਮੇ ਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਜਾ ਕੇ ਘੁੰਗਣੀਆਂ ਵੇਚਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੇਮ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੀ ਸੇਵਾ ਅਤੇ ਨਾਮ ਸਿਮਰਨ ਕਰਦਿਆਂ ਦੇਖ ਕੇ ਸੋਮੇ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਪ੍ਰਤੀ ਸ਼ਰਧਾ ਅਤੇ ਪ੍ਰੇਮ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਵਿਚਾਰ ਕਰਕੇ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾਂ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲਾ ਆ ਗਿਆ, ਸੋਮਾ ਘੁੰਗਣੀਆਂ ਦਾ ਛਾਪਾ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠਾ ਸੀ ਕਿ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਲੰਘ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਸੋਮੇ 'ਤੇ ਪੈ ਗਈ। ਕਿਉਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਉੱਥੋਂ 'ਤੇ ਲੰਘ ਰਹੇ ਸੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਸੋਮਾ 'ਤੇ ਪੈ ਗਈ। ਬਸ ਫਿਰ ਕੀ ਸੀ, ਸੋਮੇ ਦੇ ਭਾਗ ਜਾਗ ਪਏ, ਉਹੀ ਉਮਰ ਅਤੇ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਛਾਬਾ ਜੋ ਕਿ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਬਚਪਨ ਵਿੱਚ ਫੜ ਕੇ ਘੁੰਗਣੀਆਂ ਵੇਚਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਬਚਪਨ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਘੁੰਗਣੀਆਂ ਵੇਚ ਕੇ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰਿਆ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦਾ ਹਿਰਦਾ ਦਰਬ ਗਿਆ ਅਤੇ ਸੋਮੇ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਉਸ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਹਨ, ਕਾਕਾ
की नाम है तेरा। सोमन भी दर्शन करके निहार हो गया ते कहन लगा, महाराज जी सोमा तरस दे घर विच आए हुए सतगुरु जी सोमे दे उतार ली हाथ दी तली उसके अगे हट के कहन लगे, सोमिया अज दी वटक कमाई सानू दे दे। बड़ा औखा है कि घर विच तां रोटी भी ना पकदी होवे ते किसे नू अपनी सारी वटक कमाई दे देनी, पर सोमे ने बिना किसी सोच विचार दे अपनी सारी वटक गुरु साहब जी की तली ते रख दिती। सोमे ने जदों घरे आ के सारी गल मां नू दसी तां अगों उस तजी मां भी कहन लगी, धन भाग साडे के साडा भी गुरु दे के लंगर विच हिस्सा पै गया। अते नाल ही कहन लगी, पुत्र जे कुल कल नू भी गुरु साहब जी लंघन तां फिर उन्हां नू अपनी वटक दे देवी। अगले दिन गुरु साहब जी फिर उधरों दी लंघे, सो मैंने जाके सारी वटक फिर गुरु साहब जी नू दे दिती। तीजे दिन गुरु जी उधर ना आए तो सोमा गुरु जी नू अपनी वटक देने लई आप गुरु दरबार विच चला गया। सतगुरु जी सोमे नू आंदा देख के बड़े प्रसन्न होए ते मुस्कुरांदिया होए तली सोमे दे अगे करके कहन लगे, सोमिया लिया अज दी वटक। सोमे ने वटक सतगुरु जी दी तली ते टका दिती। घट करदे जाननहार सतगुरु जी मुस्कुरांदे होए कहन लगे, सोमिया की गल भाई, तेरी वटक दिनों दिन घटदी क्यों जाती है? पहले दिन 125 रुपया सी, दूजे दिन 70 पैसे, तो अज 40 पैसे रह गए हैं। बोले भा हाथ जोड़ के सोमा को कहन लगा, सतगुरु जी मैं बड़ा गरीब हाँ, जो वटक तुहानू दे देन करके वेचन लई होर घुंगणिया खरीद नहीं सकिया, इसलिए वटक हटदी जा रही है। सरजी सोमे नू जो त्याग ते संतोख दी कलसरी ला के देख रहे सन, सोमा उस विच खरा उतरिया सी। बस फिर ही जी अज सोमे दे भाग जाग पे। जिवें ही सोमे ने कहा, सतगुरु जी मैं बड़ा गरीब हाँ, सतगुरु जी अगों कहन लगे, सोमिया तू गरीब नहीं तू शाह है। सोमा अगों फिर कहन लगा, नहीं महाराज जी मैं गरीब हाँ। सतगुरु जी ने फिर फरमाया, नहीं सोमिया तू गरीब नहीं तू शाह है। हुण सतगुरु जी सोमे दे मूहों सुनना चाहते सन कि मैं शाह हाँ। जब सोमे ने अगों फिर कहा, नहीं महाराज जी मैं गरीब हाँ, तो सतगुरु जी सोमे नूं कहन लगे, अच्छा सोमिया ये दस कि देन वाला शाह हुंदा है या लैन वाला? सोमा बहु कहन लगा, महाराज जी देन वाला। गुरु साहब जी कहन लगे, सोमिया तू सानू पैसे दिते कि असी तैनू दिते ने? सोमा कहन लगा, महाराज जी मैं तुहानू दिते हन। गुरु जी अगों मुस्कुरा के कहन लगे, फिर दस तू शाह होया कि असी? सोमा बहुओं भोले पाए चारा कहन लगा, महाराज जी मैं शाह होया। सोमे ने इन्नी गल कहन दी देर सी कि उसकी जन्मा जन्मांतर की गरीबी कट्टी गई। गुरु रामदास जी ने सोमे नू गल ना लगा के वचन कीते, सोमा शाह शाह दा शाह वे परवाह। सोमे ते सतगुरु जी अजे तुठे उसकी सारी गरीबी कट्टी गई ते दिनां विच ही सोमा सचमुच ही शाह दा शाह बन गया।
सतगुरु जी की ये बख्शिश अज भी भाई सोमन दे जी दी कुल उपर वरत रही है। तो अज भी दिल्ली विखे भाई सोमन जी दे कुल विचों भाई अवतार शाह सिंह जी सेवा निभा रहे हैं। सतगुरु भाई शाह सिंह जी इस साखी तो सानू ये बहुत ही उत्तम सिक्ख्या मिलती है कि सानू माया मोह तो उपर उठ के गुरु प्रेम विच लीन रहना चाहिए है। गुरु भाई सोमा जी ने माया का बिल्कुल ही लाल या मोह नहीं किया तो उसते गुरु साहब जी की अजे ही बख्शिश हुई कि उसकी सारी गिरबी कट्टी गई अते वो सचमुच ही शानदार शाह बन गया। आज गुरु साढ़े तो साड़ी सारी माया नहीं मंगता बल्कि हरेक सिख लई गुरु का हुक्म है कि वो अपनी माया का दसवां हिस्सा गुरु कर देवे पर अपनी माया कमाई का दसवां हिस्सा देने भी सारा जी नहीं करता तो असी उस तो भी आना करनी करते हाँ। पर जेकर असी भी अपनी गरीबी कटनी अते गुरु की बख्शी लेना चाहते हाँ तो सानू माया का इन्ना कु त्याग जरूर करना चाहिए है। असी अपनी कमाई विचों दसवां हिस्सा नेक अते परोपकार दे कारजां लई जरूर देईए ता कि असी भी गुरु की बख्श दे पात्र बन सकीए ते साडे लोग सुखे ते परलोक सोहले हो जावन। तो इस साखी तो सानू ये पता लगता है कि त्याग करना किन्नी कि बख्शिश मिलती है। गुरु आखो हर एक इंसान अपना दसवां हिस्सा तो जरूर देना चाहिए कमाई का तो नाल ही दसवां हिस्सा तो टाइम का जोड़ा है सारा 24 घंटे करने कम से 2.5-3 घंटे तो आप गुरु के दर्शन लिए नाम सेवन लीन लीए गुरु की बख्शिश लीए हर रोज़ पढ़ने से भाई प्राप्त मनुख दे होली आ गोविंद मिलन की यह तेरी बड़ी आ अवर का तेरे कि ना काम मेरे साथ संगत पच के बना रोज़ पढ़ने असी किस करके आ एक इंसान की जूनी ऐसी है जिदे जुदी श्रेष्ठ बुद्धि है कि अंदर अपने वाहिगुरु की जोत को पछाण के उस लीन हो सकता है और अपने जन्म ही मुक्ति पा सकता है। तो गुरु असी भी इस साखी तो सोचिए कि असी अपनी माया ने किन्नी पकड़ रखने हर एक सिख का फर्ज है घट्टो घट दसवंध गुरु को जरूर देवे दसवंध कढ़न नाल सानू माया का त्याग शुरू होंदा साढ़े मन से असली कितने पहुँचन आया तन मन सब तौम गुरु को हुक्म मनिए पाइए तन भी गुरु का मन भी गुरुगा तन भी गुरु का सारा कुछ सौंप के ही गुरु की बख्शिश मिल रही है। तो गुरमुख आओ असी रोज शब्द पढ़ने कई प्राप्त रुकते हो रही है गोविंद मिलन के तेरी बड़ी आ अवर का तेरे कित नका मेरे साथ संत पच के वरना ये जन्म सफला करने लई इस आख नू अपने अंदर वसाइए कि किस तरह असी माया त्याग करके गुरु नाल लीन होना देव सज्जन असिड़ियाँ जो होवे साहिब समेर वाहिगुरु जी खालसा वाहिगुरु जी की फतेह।